Hi, welcome to another class on fundamentals of investment. So today our topic is portfolio analysis and diversification. In today's class, we'll study what a portfolio is. You will understand the meaning of portfolio and you will see various advantages and disadvantages related to it. So let's begin. This class is for BCom semester 6. The financial term for portfolio analysis is primarily the study of certain portfolio regarding its performance, rate of interest, return on investment and associated risks. The study or analysis is conducted with two objectives, minimizing the risk and maximizing the returns. In marketing, the use of portfolio analysis is done for the same two reasons mentioned above. So basically, what is portfolio analysis? You need to understand. But before that, you need to understand what is a portfolio. You already know a portfolio is a mixture of financial assets. What are these financial assets? These financial assets are those assets which, according to you or according to your who is managing your fund, that person is the best suited financial instruments right at that present time in the market. That is, those financial instruments will diversify your risk, reduce it, and will try to give you the maximum return as good as possible. Okay, so this is what a portfolio is. Now, portfolio analysis is the study of your portfolio and its performance. See, after you have invested your funds, it is very much important to see how much are you getting on your investment. That is why return on investment, ROI, and what is the risk you are taking for that investment. So that this is done where in portfolio analysis. Now, moving on to the next slide. Importance of portfolio analysis. So why is portfolio analysis important? You need to know this, right? So now we study that why is this important and why is it done. See, in layman's language, if without studying this, if I'm to ask you, like, why do we do portfolio analysis, what can you answer? What will be your answer? First of all, portfolio analysis can help you know that whether your investment is giving you the return that you expect, right? Then your portfolio analysis will tell you whether the risk has been reduced or not. What are the shares in which you should invest that can give you a better profit than the one that you are currently having? These can be few risks, but there are others as well. Let's read it and understand what is the importance of portfolio analysis. The analysis is done in large multinationals with multiple product portfolios. A company should be aware of the financial health of the portfolios and their well-being to know the top performance and the strategies to maintain them. The profit makers is primarily objective of portfolio analysis. See, if you want to make profit on your investment, you've got to do your portfolio analysis. You've got to know whether the investment that you have done in the market, in the shares of the product, will give you that return or not, or is giving you that kind of a return which you have expected it to give, right? So, no company will have all products in profit. There will be few products or product lines which may be loss makers. These are the cash consuming portfolios and the company should be aware of them so that they can either be discontinued or revamped. The idea is to make them less costly and more profit making. Obviously, now if you have done investment in your portfolio, your portfolio combines of various shares of various companies. And of course, not only shares, other instruments are also there, like bonds and debentures. So, not necessary that every company is going to make profit. Har company profit te ye zaruri nahi hai. Kuch companies aise bhi honge jinko loss ho raha hai. So, your loss
must be in proportion to your profit, and your loss must not be that to an extent that, you know, your profit can also not cover it. Your profit in other shares can also not cover it, and rather you're having a loss on the whole of your investment. So that is why companies, because see, people do investment because they want a return, a positive return on their investment, not a negative return on their investment. Portfolio analysis helps the company to stay in sync with the mission and vision and objectives. See, you are investing, you have a vision, you do definitely have an objective for your investment. It can be a long-term objective, it can be a short-term objective, but objective to hota hai, yeh sabka hota hai, when we invest in funds. So, if you will analyze a portfolio, you will know that whether your objectives, your missions are being fulfilled or not, and if not, what changes can you bring? What are the other shares in which you can invest? And you know, you can sell the shares which are not performing well, underperforming. So, ye aapko bahut help karega. Ye analysis will tell you. Otherwise, how will you know how the companies are performing? What are the returns that you are earning? आपको कैसे पता चलेगा? आपको तभी पता चलेगा जब आप अपने पोर्टफोलियो को एनालाइज करोगे. सो पोर्टफोलियो एनालिसिस टूल्स. अभी एनालिसिस कैसे करते हैं? सी, there are many ways to analyze your portfolio, but we'll talk about two methods in which you can analyze your portfolio. One is the BCG matrix for portfolio analysis. What is a BCG matrix? And the next one, we'll talk about it. Remember that this process is generally done by companies. Companies see ki BCG and matrix ko kaise use karte hai, but you can also do it. How you will do it? I'll tell you कि क्या है BCG matrix. तो आप समझ जाओगे कि कैसे क्या करना है, क्या ध्यान में रखना है while doing this analysis. The first, let's know what it is. Also known as product portfolio matrix, Boston Box, Boston Consulting Group analysis and portfolio diagram. So see, BCG matrix के बहुत सारे नाम हैं, but what you need to remember is Boston Consulting Group analysis, BCG. ये मैट्रिक्स है क्या? आप इसको एक डायग्राम में देख लोगे, एक चार्ट में देख लोगे. अभी आप पढ़ लो इसको. That it was crafted in 70s and the analysis of the business lines or product lines. The chart is plotted as market share on the x-axis versus the growth in the y-axis. X-axis पे market share है, y-axis पे growth है. Market share और growth क्या होगा? यहाँ पे कोई company की, किसी company का market में कितना share है, इसको बोलते हैं market share. और growth का मतलब वो company किस rate पे grow कर रहा है market में, उसको बोलते हैं growth share. तो ये आपको कैसे हेल्प करेगा? इट विल टेल यू कि अगर किसी कंपनी का मार्केट में बहुत अच्छा शेयर है, मार्केट शेयर अच्छा है और ग्रोथ भी कर रहा है वो, तो मतलब इट इज अ वेरी गुड कंपनी एंड यू शुड इन्वेस्ट इन दैट कंपनी. बट इफ दैट कंपनी इज नॉट हैविंग अ गुड ग्रोथ एंड नॉट हैविंग अ गुड मार्केट शेयर, तो वो अच्छी कंपनी नहीं है, वो बंद होने लायक कंपनी है. आइदर यू सेल दैट फर्म, disinvest in that company because it has already reached its decline. So ye ho jayega aapka when there is very bad market share and very low growth. Ab kuch companies aise honge jo low market share rahega and high growth rahega. Now what happens in these kind of companies ki market mein unka zyada share nahi hai lekin wo jo unka product hai that is very good and uski growth bahut achhi hai, lekin wo growth, aap socho growth uski achhi hai lekin market mein utna uska share hi nahi hai, to matlab kuch kahin problem ho raha hai. So what can happen here? The company can invest in its product, usko aur capable, usko aur better bana sakta hai aur uske reach ko spread kar sakta hai, wo market mein share apna badha sakta hai. तो अगर ग्रोथ के साथ मार्केट शेयर भी बढ़ जाएगा तो वो फर्स्ट ग्रुप में आ जाएगा.
बट ऐसा होगा कि नहीं होगा डिपेंड्स, बिकॉज ऐसा नहीं हुआ देन इट विल फॉल इनटू लो ग्रोथ एंड लो शेयर वाला कैटेगरी. और कुछ कंपनी होते हैं जिनका मार्केट में शेयर अच्छा होता है और ग्रोथ खराब होता है, तो ये कंपनीज क्या होते हैं कि दे हैव ऑलरेडी रीच देयर पीक पॉइंट, दे आर ऑलरेडी डूइंग वेरी गुड देयर. नाउ व्हाट हैपेंस इज दे आर नॉट ग्रोइंग, मतलब अब वो काफी प्रॉफिट कमा रहे हैं, उनको जितना ग्रो करना तो उन्होंने कर लिया अभी भी, लेकिन वो प्रॉफिट कमा रहे हैं, अभी भी वो अच्छे खासे पैसे कमा रहे हैं. ये जो ग्रुप के कंपनीज होते हैं ना, दे प्रोवाइड मनी फॉर अदर प्रोडक्ट्स टू डू बेटर एंड रादर यू नो ऑक्यूपाई द मार्केट एज वेल एज ग्रो. तो इसको बोलते क्या है, BCG मैट्रिक्स. अभी आप पढ़ोगे कि रिलेटिव मार्केट शेयर क्या होता है. देखो रिलेटिव मार्केट शेयर का मतलब ये नहीं है कि आप बेस्ट हो मार्केट में, नहीं. रिलेटिव मार्केट शेयर का मतलब ये है कि जो मार्केट में बेस्ट है आप उससे कंपेयर अगर अपने आप को करोगे तो कहाँ हो मार्केट में. सपोज देयर इज अ कंपनी हु इज हैविंग 60% मार्केट शेयर एंड दैट इज द हाईएस्ट मार्केट शेयर व्हिच एनी कंपनी कैन हैव. एंड आप एक कंपनी हो जिसका मार्केट शेयर है 20%. तो अब आपको अगर पता करना है कि आपका रिलेटिव मार्केट शेयर क्या है, आप वो 20% को उस 60% से कंपेयर करोगे तो कितना आएगा, आपका मार्केट शेयर 1/3 आएगा. 20/60 करो तो कितना आएगा, 1/3 आएगा, राइट. सो 1/3 इज योर मार्केट शेयर, दैट इज अ रिलेटिव मार्केट शेयर. तो आप अभी रिलेटिव मार्केट शेयर समझ गए क्या होता है, कि व्हेन यू कंपेयर योर परफॉर्मेंस विद द बेस्ट, द अदर बेस्ट परफॉर्मेंस is known as relative market share. On the contrary, if you have 60% share and excuse me, the other best company had, you know, the other best company apart from you who performed better, who did not perform better than you, but after you was a company with suppose 30%. So ab aapka market share kitna hai, you will compare your 60/30. तो अब आपको क्या आएगा, you are मतलब आप आपका मार्केट शेयर है 2/1, okay? तो अब आपका शेयर मार्केट में बहुत ज्यादा है. So this is what relative market share is. Now market growth rate, the rate of growth of the specific product or portfolio is called market growth rate. Higher growth rate means higher profit. अगर higher growth हो रहा है तो higher profit definitely. आप जिस अगर आपकी growth अच्छी है, यानी कि growth कैसे होती है अच्छी, जब आपकी companies के products अच्छे से sell कर रहे हैं. जब sell अच्छा होएगा तो obviously you will enjoy a very nice growth. So these are some important points to keep in mind, and this will help you in knowing how the company is performing. And why is it important to know how the company is performing? Because you are an investor, you are going to invest in that company. So ye janna bahut zaruri hai before investing in any company, that what is the future of the company, how are the products performing in the market, what is its market share, is there any future potential in that company, growth kaisa hai, growth batayega ki future kaisa hone wala hai. And if the future is good, definitely go for your investment. Even if the future is not good, but agar wo you know it has a very nice market share, that means that the company is already in the market, doing very well, has reached that growth point, and it's like you can invest. It will give you what high returns and low risk. Which is a very good criteria for any investor. Now the BCG matrix is a graph which has 4 quadrants. मतलब एक square को ले लो और उसको 4 parts में बांट दोगे तो वो एक quadrant बन जाएगा, ठीक है? 4 quadrants उसमें हो जाएंगे. Plotted on market share versus the market growth or relative market share versus relative market growth. There are 4 components of BCG graph as follows. पहला कंपोनेंट क्या है, कैश काउज आर द वंस व्हिच, ये
ये क्या होता है, इसका मतलब क्या है कि कैश काउज वो होते हैं जिनका ग्रोथ रेट अब नहीं रहा ज्यादा, लो ग्रोथ रेट आ गया है, बट इट इज स्टिल अ कंपनी विच इज जनरेटिंग वेरी हाई मार्केट शेयर, इट हैज अ वेरी हाई मार्केट शेयर इन द मार्केट। तो मतलब उसके गुड्स एंड जो प्रोडक्ट्स हैं वो पहले से ही बहुत अच्छे से बिक चुके हैं, वो कंपनी ने उस समय ना बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। अब क्या हुआ कि अब वो ग्रो नहीं कर रहा है बिकॉज वो अपना अल्टीमेट लेवल पे पहुंच चुका है। तो नाउ देयर इज नॉट ग्रोइंग, बट बिकॉज इट हैज रीच दैट पॉइंट, ग्रोथ वाला पॉइंट वो पहुंच चुका है, एंड उसके बावजूद इवन इफ इट्स नॉट ग्रोइंग इट स्टिल हैज अ वेरी नाइस मार्केट शेयर, मतलब पीपल लाइक दैट कंपनीज प्रोडक्ट। अगर आप मान लो ग्रो नहीं कर रहे फिर भी आपका अच्छा खासा मार्केट शेयर है, तो इसका तो यही मतलब हुआ ना कि आपका जो प्रोडक्ट है काफी अच्छा है एंड पीपल लाइक इट, सो यू आर स्टिल इन द मार्केट फाइन, डूइंग वेरी वेल, जनरेटिंग गुड इनकम, आप अच्छा खासा कमा भी रहे हो एक्सेस कैश। तो इसलिए ये जो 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 कंपनी इस ब्रैकेट में गिरते हैं उनको हम क्या कहते हैं, उनको बोलते हैं कैश काउज, मतलब पैसे देने वाली कंपनी है वो। अब वो पैसे जो वो देती है ना, उन पैसों को हम अपने दूसरे प्रोडक्ट्स में यूज करते हैं ताकि वो प्रोडक्ट्स स्टार स्टार अपना स्टार रेटिंग मेंटेन कर सके। व्हाट इज द स्टार रेटिंग, वी विल अंडरस्टैंड इट इन द कमिंग स्लाइड्स। सो कैश काउज आर जनरली मैच्योर, मतलब ग्रोथ पिक्चर स्टेज पहुंच चुका है उसका, इट्स डूइंग वेरी वेल। एंड कैश काउज हैव लो मार्केट शेयर, यस compared to competitors, but yield much higher returns as cash, hence the term cash cow. They returns उनको बहुत अच्छे मिलते हैं, इसीलिए उनको क्या कहा जाता है, cash cows कहा जाता है। A company will always try to push cash cows to star. Cash cows को star में लाने के लिए a company is always trying. Why? देखो, अगर आप star पे पहुंच जाओगे, star वाला जो column है उसमें पहुंच जाओगे, तो स्टार में कैश काउ को पहुंचने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर चाहिए होगा, क्या चाहिए होगा, उसके पास ऑलरेडी अच्छी खासी हाई मार्केट शेयर है, अब उसको बस हाई ग्रोथ चाहिए होगा। तो जब उसको हाई मार्केट शेयर के साथ साथ हाई ग्रोथ मिल जाएगा तो वो स्टार में पहुंच जाएगा। स्टार का यही दो क्वालिटीज इंपॉर्टेंट है, उसको स्टार में दोनों हाई होता है इसीलिए उसको स्टार मिलता है, फाइन। तो अगर ग्रोथ भी अच्छा है, मार्केट शेयर भी अच्छा है, तो कंपनी विल अर्न इवन मच मोर प्रॉफिट देन इट इज करेंटली अर्निंग। सो दिस इज व्हाट द गोल्स ऑफ अ कंपनी इज। कैश काउ रिक्वायर लो इन्वेस्टमेंट एंड आर यूजुअली नॉट मच कॉस्टली। तो कैश काउस, दिस इज फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ द कंपनी एंड ऑफ कोर्स द इन्वेस्टर्स इज वेल, बिकॉज कैश काउस का मार्केट शेयर काफी ज्यादा है एंड द शेयर्स विल बी नॉट वेरी कॉस्टली, और उसको आपके उस अगर आप उस पर इन्वेस्ट करोगे तो कम प्राइस पे अच्छे शेयर्स मिल जाएंगे और वो शेयर्स अच्छे रिटर्न्स भी देंगे आपको। द कैश जनरेटेड बाय कैश काउज आर मच हायर देन एक्सपेंसेस। नाउ स्टार्स, स्टार्स क्या होते हैं, स्टार्स के वही दो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं स्टार्स में, हाई ग्रोथ एंड हाई मार्केट शेयर। Relative, remember the term relative, it has high growth, and relative market share. They are fast growing companies, मतलब ये जो companies इस pattern में होते हैं, they are very fast growing companies, they are doing very well, that is why they fall in the category of stars. They are fast growing products with highest market share, close to monopoly, but they also require high funding compared to others. तो ये जो कंपनीज होते हैं, जो ये जो प्रोडक्ट्स होते हैं जो बहुत अच्छा कर रहे होते हैं मार्केट में, इन ऑर्डर टू सर्वाइव एंड इन ऑर्डर टू मेंटेन दैट स्टार रैंकिंग दे नीड अ लॉट ऑफ इन्वेस्टमेंट, काफी उसमें रिसर्च, उसकी मार्केटिंग काफी हाई होना चाहिए, उसमें रिसर्च होना चाहिए ताकि वो मेंटेन कर सके अपना स्टार पोजिशन। तो इसके लिए पैसों की जरूरत होती है, और ये पैसे कहाँ से आते हैं, कैश काउज जनरेट करता है। जो प्रोडक्ट्स उस कंपनी के कैश काउज में है वो प्रोडक्ट्स वो पैसे को जनरेट करता है फॉर स्टार्स। क्वेश्चन मार्क, नाउ दिस इज आल्सो नोन एज प्रॉब्लम चाइल्ड, क्वेश्चन मार्क को प्रॉब्लम चाइल्ड भी कहते हैं, और वाइल्ड कैट
क्वेश्चन मार्क में क्या होगा कि द कंपनी विल हैव अ वेरी नाइस मार्केट शेयर बट ग्रोथ नहीं है. सॉरी, द कंपनी हैज द कंपनीज प्रोडक्ट हैज अ वेरी नाइस ग्रोथ रेट बट द प्रॉब्लम इज कि उसका मार्केट नहीं है. सो इट्स डूइंग वेल, द प्रोडक्ट इज डूइंग वेल, बट द प्रॉब्लम इज कि ज्यादा डिमांड नहीं है, ज्यादा लोग खरीद नहीं रहे हैं बिकॉज मे बी उसके कॉम्पिटिटर्स बहुत है मार्केट में. वैसा ही बहुत सारा प्रोडक्ट्स है, पीपल आर गोइंग फॉर दोज प्रोडक्ट्स रादर देन द वन दैट कंपनी इज हैविंग. तो इसलिए यहाँ पे आपको अगर अपना इफ यू रियली वॉन्ट टू हैव दैट हाई ग्रोथ एज वेल एज हाई मार्केट शेयर, आपको पैसे खर्चने होंगे, खर्च करने होंगे ताकि लोगों तक वो आपका प्रोडक्ट पहुंचे, दे लाइक योर प्रोडक्ट. बट एंड इफ यू डू दिस देन योर प्रोडक्ट विल रीच इन द स्टार कैटेगरी. And if it fails to do it, and अगर उसका market share भी कम हो गया और growth rate भी कम हो गया, तो it will fall in the category of what? Dog. Fine. Now dog. Dog is dog के अंदर दो companies आते हैं, which is no longer क्या है? They take long time simply to break even and generate a nominal business. Break even मतलब that point where the company starts to earn what? Profit. So, ये वो companies होते हैं जहाँ पे break even ही बहुत time लगता है इनको अब पहुँचने में. These are the companies which have already you know ये introduce हुए थे products, इन्होंने अच्छा काम किया, फिर इनका fall आया and now they are at the decline stage. अब इनसे आप कुछ उम्मीद नहीं कर सकते हो. They have already you know underperformed. It's not good to invest in such kind of companies. Better leave that company. Better for a company perspective, मान लो वो आपका company है, तो you better sell it off. Don't invest in that company anymore because it is not giving you the profit that you need. अभी यहाँ पे आप example देखोगे, an example of portfolio analysis by BCG metrics would be of Google. Google has products like Gmail, YouTube, and Google Search Engine. So, and Google Search Engine is the cash cow for the company, while AdWords and Google Cloud are star. The newly launched Google flagship phones, Pixel 3 XL, Pixel 3 and other Pixel series is a question mark, while Google Play is a dog. Google Pay is a dog. Shareholders use this metrics as one of the tools for portfolio analysis of the company to determine the financial stability and predict the future of the company. So, yahan pe aap logon ne dekha ki Google, Gmail, and YouTube are and Google search engine is the cash cow. As in, ki ye companies bahut achhe hain. Now they really enjoy a very nice what market share. मार्केट शेयर इनका बहुत है, बहुत लोग इसको यूज करते हैं, बट नाउ दे आर नॉट ग्रोइंग. व्हाई आर दे नॉट ग्रोइंग? बिकॉज़ दे हैव ऑलरेडी ग्रोन, नाउ दे हैव रीच देयर मैक्स. अब और ये अभी तो सबके पास ही गूगल है, जीमेल है, यूट्यूब है, अभी और कितना ग्रो करेगा? अभी ये ग्रो नहीं कर सकते हैं, दे हैव मैक्स्ड आउट. सो दीज आर द कैश काउ. और ऐसा नहीं कि दे मैक्स्ड आउट तो लोग उसको यूज नहीं कर रहे. ऑफ कोर्स वी आर स्टिल यूजिंग दीस प्रोडक्ट्स. फाइन, तो ये हो गया आपका कैश काउ कि ये हमेशा ही मार्केट में रहेगा, ये हमेशा ही उस गूगल को प्रॉफिट जनरेट करेगा. देन एडवर्ड्स एंड गूगल क्लाउड आर नाउ स्टार, मतलब इनका अच्छा खासा मार्केट शेयर भी है और ये अच्छा खासा रिटर्न्स दे रहे हैं, ग्रोथ भी है इसका भी. बहुत लोग और भी लोग इसको यूज करेंगे, और भी लोग इसको यू नो फ्यूचर में इसको और डिमांड आएगा, तो दिस इसका फ्यूचर भी अच्छा है. तो ये आपका स्टार प्रोडक्ट हो गया पिक्सेल. ये सारे प्रोडक्ट्स दे आर हैविंग गुड ग्रोथ, पीपल हु लाइक द प्रोडक्ट आर बाइंग. लेकिन वही है कि मार्केट शेयर कम है. मार्केट शेयर क्यों कम है? बिकॉज सी रादर देन गोइंग फॉर फोन्स लाइक पिक्सेल 3 XL, पिक्सेल 3, देयर आर पीपल हु आर बाइंग एप्पल, सैमसंग. तो ऐसा नहीं है कि उसका प्रोडक्ट इज नॉट गुड, प्रोडक्ट इज वेरी गुड, इट इज ग्रोइंग. But it is not growing at a very fast rate, so the market share is not much. Market में already दूसरे product का share ज़्यादा है Google के product से, so that is why
ये हो गया आपका ट्रबल चाइल्ड, सॉरी प्रॉब्लम चाइल्ड दैट इज अ डॉग, सॉरी डॉग होता है, स्टार होता है, और कैश काउ होता है, एंड व्हाट क्वेश्चन क्वेश्चन मार्क. ठीक है, शेयर होल्डर्स यूज दिस मैट्रिक्स. आप समझ गया कि इसको कैसे यूज करते हैं. सी दिस इज द मैट्रिक्स दैट वी वर टॉकिंग अबाउट. स्टार सबसे ऊपर में स्टार है, स्टार के जस्ट नीचे क्या है, कैश काउ है, स्टार के बगल में क्वेश्चन मार्क है, एंड क्वेश्चन मार्क के बगल में क्या है, डॉग है. The best one is what? Star. Second best is cash cow. Third best is question mark. Fourth वाला को best क्यों कहना है? Fourth वाला best बिल्कुल नहीं है, उसमें तो आप कभी invest मत करना. That's a dog which has very low. देखो देखो low मतलब सब ये देखो यहाँ पे low दिखा रहा है, right? ये आपका x axis हो गया, ये आपका क्या हो गया y axis. तो यहाँ पे लो इसका क्या है, मार्केट ग्रोथ भी लो है और रिलेटिव मार्केट शेयर भी लो है. तो ये दिस कंपनी हैज ऑलरेडी रीच्ड इट्स व्हाट डिक्लाइन स्टेज. और ये जो आप आपने पढ़ा ना डिक्लाइन स्टेज, अभी हम क्या पढ़ेंगे, द सेकंड वन. पहला वाला क्या था, बीसीजी मैट्रिक्स, जिसके थ्रू ये टूल है जिसके थ्रू आप पता कर सकते हो वेदर यू हैव योर अपना पोर्टफोलियो एनालिसिस कर सकते हो. और दूसरा टूल जिसके थ्रू आप पोर्टफोलियो एनालिसिस कर सकते हो वो है प्रोडक्ट लाइफ साइकिल एनालिसिस फॉर पोर्टफोलियो एनालिसिस. प्रोडक्ट लाइफ साइकिल सबको पता है, वी ऑल नो व्हाट इज अ प्रोडक्ट लाइफ साइकिल. पहले कोई भी प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस होता है, फिर क्या होता है, फिर ग्रोथ होता है उस प्रोडक्ट का, फिर वो मैच्योर होता है, एंड देन इट डिक्लाइंस. सो वी विल स्टडी व्हाट इंट्रोडक्शन ग्रोथ मैच्योरिंग एंड डिक्लाइनिंग इज. एक प्रोडक्ट है वो अगर मार्केट में इंट्रोड्यूस हो रहा है तो उसको क्या बोलते हैं, इंट्रोडक्शन बोलते हैं. यही हो गया इंट्रोडक्शन. अगर वही प्रोडक्ट बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, इट्स डूइंग वेरी वेल, इट्स गोइंग अप, उसके सेल्स बढ़ रहे हैं, तो ये हो जाता है क्या है, उसका ग्रोथ स्टेज आता है कि उसके सेल्स बढ़ रहे हैं. आफ्टर अ सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम उसके सेल्स बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, एंड नाउ यू नो वो एक ऐसा एक अपना मैक्सिमम पॉइंट पहुंच गया है, एंड आफ्टर दैट it is not growing anymore. So that means the product has matured, and after reaching the top, like it is not growing anymore, ab uska ho gaya, usko jitna bikna tha bik gaya hai, it has spread the market, and now it is not spreading anymore, the product's demand is not increasing. So wahan pe kya hoga, decline stage shuru hoga, and then the product will start, the demand of the product will start falling. Ye kyu hota hai? इंट्रोडक्शन में जब आप किसी प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस कर रहे होते हो तो मतलब वो प्रोडक्ट जरूर कुछ खास होगा, उसमें कुछ यूनिक होगा, तभी आपने इंट्रोड्यूस किया है. ऐसे आप कुछ भी आप व्हाई विल यू यू नो इंट्रोड्यूस एनी प्रोडक्ट व्हिच हैज नो यूनिकनेस, व्हाई विल पीपल बाय योर प्रोडक्ट इफ इट्स नॉट यूनिक. सो यू आर इंट्रोड्यूसिंग योर प्रोडक्ट. After that, if it is unique and it is enjoying, you know, a customer's confidence, it will start growing. When your product starts to grow, you start generating profit. आप बहुत profit कमाने लगते हो, growth बहुत अच्छा हो रहा होता है. तो ये एक perfect stage है जहाँ पे as an investor you should go for investment in these kind of companies जिसके product grow कर रहे हैं. मैच्योर जब होता है प्रोडक्ट तो वो भी एक अच्छा ही स्टेज होता है. बट जनरली पीपल स्टार्ट सेलिंग ऑफ व्हेन अ प्रोडक्ट मैच्योर्स, मतलब वो अपना टॉप पे पहुंच जाता है जब, तो लोग जनरली अगर आप उसमें इन्वेस्ट कर रहे हो वो कंपनी में जिसका प्रोडक्ट उतने टॉप पे पहुंच गया है, तो वो एक पॉइंट आता है व्हेन यू स्टार्ट टू सेल योर शेयर्स इन दैट कंपनी. व्हाई? बिकॉज वो प्रोडक्ट आप कभी भी डिक्लाइन स्टेज में जा सकता है. तो बिफोर इट्स स्टार्ट्स डिक्लाइनिंग इट्स बेटर टू लीव दैट कंपनी. फिर क्या आता है डिक्लाइन, नाउ बिकॉज यू आर सेलिंग योर शेयर्स एंड बिकॉज कॉम्पिटिटर्स हैव ऑलरेडी यू नो डन समथिंग विद इनोवेशन, वो प्रोडक्ट को रिप्लेस करने के लिए काफी अच्छे प्रोडक्ट्स आ गए हैं, तो डेफिनेटली उस प्रोडक्ट का डिमांड बढ़ जाता है एंड दूसरे प्रोडक्ट का डिमांड बढ़ जाता है एंड आपका प्रोडक्ट डिक्लाइन स्टेज पे चला जाता है. यही होता है प्रोडक्ट लाइफ साइकिल. ये आपको कैसे हेल्प किया, आपने देखा कि इसने आपको बताया कि किस स्टेज में
प्रोडक्ट कौन से स्टेज में है तो इन्वेस्ट करो, कौन से स्टेज में है तो मत करो, निकल जाओ. नाउ व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ पोर्टफोलियो एनालिसिस. फर्स्ट वन इज डिटरमाइंस द फाइनेंशियल स्टेबिलिटी ऑफ द कंपनी अलोंग विद प्रोडक्ट परफॉर्मेंस. इससे आपको फाइनेंशियल स्टेबिलिटी पता चलता है कंपनी का. ऑफकोर्स आपने देखा दो टूल्स, उससे आपने क्या देखा कि उसमें हम मार्केट शेयर देख रहे हैं, उसका ग्रोथ देख रहे हैं प्रोडक्ट का. दोनों अच्छे हैं तो मतलब फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है, कैश काउ में भी है तो स्टेबिलिटी है. प्रॉब्लम चाइल्ड है यानी कि क्वेश्चन मार्क है तो वहाँ प्रॉब्लम है, वहां पे स्टेबिलिटी नहीं है. एंड डॉग में तो बिल्कुल भी स्टेबिलिटी नहीं है, या फिर कह लो डिक्लाइन में है, लॉस में है. Then act as and same with the product life cycle का thing. You can know growth में है तो stability है, profit अच्छी हो रही है. Maturity में भी ठीक ठाक, but maturity is a stage where you should be prepared to leave the market. कभी भी वो news आ सकता है कि prices गिरने वाले हैं. So be prepared in the maturity stage to say bye bye to your product, to your investment. Acts as a trend analysis for the product to predict they are possible future in the they are possible future in the market. ठीक है, ये आपको बताता है कि उस product का future है कि नहीं है market में. Guide for investors and shareholders for financial assessment of the portfolio. Investors and shareholders जो होते हैं वो portfolio का, ये हम लोगों ने पढ़ाई है इसलिए कि हम अपने portfolio का analyze कर सके. The tool in decision making for the company, ये किसी भी company की strategy point of view से बहुत important है. Company अपनी जो strategies होते हैं कैसे बनाते हैं, अपने product की performance को देख के बनाते हैं कि whether they should invest in that product or not. अभी अगर BCG matrix ही देख लो तो the company will know how the company, हाँ, so the company will know how the product is performing and that is how it will. Sorry for the interruption. Yeah. So the company will know how its product is performing. The tool in decision making for the company. Now the fourth point is the tool in decision making of the company to take product related decision whether to continue, change or discontinue products. So ये help करता है आपको ये बताने में कि आपको अपने product में invest करना चाहिए नहीं करना चाहिए. Obviously अगर अब आपका जो product है वो cow dog category में है, you should not invest in that product. Why? Because that product is not going to give you that return. It has already lost, it has already reached its decline stage. So, us time pe agar aap us pe invest kar rahe ho, to aap apna nuksan khud se kar rahe ho. Now, the disadvantages of portfolio analysis. Doesn't consider market influencers and political factors in the analysis which may cause sudden changes in the nature of the portfolio. ठीक है, इसमें हम देखो unsystematic risk को measure करते हैं, but we do not consider systematic risk. कभी कभी कुछ कुछ problems इसलिए भी होते हैं because of you know market में कुछ problem है, politics में कुछ problem है. कभी कभी problem नहीं होता है, वो आपको benefit कर देता है. जैसे कि मान लो गवर्नमेंट ने ऐसा रूल लाया जिससे आपके प्रोडक्ट को फायदा मिल गया, जैसे अभी मास्क के सेल बढ़ गए हैं, तो हम ये सारे फैक्टर्स को कंसीडर नहीं करते हैं. सेकंड पॉइंट इज इट इज डिफिकल्ट टू परफॉर्म पोर्टफोलियो एनालिसिस फॉर अ स्टार्टअप कंपनी और स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज विद लिमिटेड प्रोडक्ट लाइंस. तो जो न्यू कंपनीज होते हैं या स्टार्टअप होते हैं उनका पोर्टफोलियो एनालिसिस करना थोड़ा मुश्किल होता है बिकॉज इट इज न्यू. यू कैन नॉट टुडे दैट उसके प्रोडक्ट का फ्यूचर क्या होगा बिकॉज आपको कभी नहीं पता है कि हाउ कस्टमर्स आर गोइंग टू परफॉर्म या हाउ कैन दैट स्टार्टअप यू नो उसकी विजन बिकॉज इट इज वेरी न्यू. इट हैज नॉट रियली यू नो डन सो मच ऑफ रिसर्च एंड एनालिसिस एंड दीज न्यू कंपनीज कैन यू नो चेंज एनी टाइम. दे कैन ब्रिंग न्यू आइडियाज, न्यू विजन, व्यूज. तो वो आप बता नहीं सकते हो कि वो बहुत अच्छा करने वाला है या बुरा करने वाला है. इट ऑल डिपेंड्स अपॉन हाउ द मार्केट इज गोइंग टू रिएक्ट टू देयर प्रोडक्ट.
any of the major portfolio analysis tools do not consider internal factors of the company, like sudden change in management, which may affect sales of the product. So see, not only systematic, yahan pe unsystematic risk ko bhi nahi dekha jata hai, because yahan likha hua hai ki sudden change in the management, matlab ye ho gaya aapka unsystematic risk. जब हम पोर्टफोलियो को एनालाइज करते हैं तो हम ये सब फैक्टर्स को कंसीडर नहीं करते हैं, तो इसीलिए ये एक डिसएडवांटेज हो जाता है. बिकॉज क्या होता है, मान लो अभी आपका कंपनी परफॉर्म अच्छा नहीं कर रहा है, सडनली मैनेजमेंट ने डिसाइड किया कि वी आर गोइंग टू चेंज, यू नो वी आर गोइंग टू ब्रिंग इन अ न्यू सीईओ, या कोई किसी को लाते हैं हमारी कंपनी में हु विल टेक केयर जो हम नहीं कर पाए, मे बी दैट पर्सन कैन डू एंड मेक आवर प्रोडक्ट वैल्यूएबल इन द मार्केट, हमारा शेयर बढ़ा देगा या कुछ स्ट्रैटेजी लाएगा. तो ये ऐसा हो सकता है. देर आर यू नो वेरी गुड लीडर्स हु कैन एक्चुअली हेल्प इन, यू नो दे हैव वेरी नाइस वेज ऑफ मार्केटिंग अ प्रोडक्ट, तो इससे आपका मार्केट में शेयर बढ़ जाएगा, आपका ग्रोथ होएगा प्रोडक्ट का. बट वी डोंट कंसिडर दीज फैक्टर्स, हम बस उसी टाइम का देखते हैं कि उस टाइम पे वो कंपनी का प्रोडक्ट कैसा काम कर रहा है. वी डोंट सी कि अगर चेंजेस आ जाएंगे तो हाँ शायद फ्यूचर में उसका अच्छा परफॉर्मेंस हो जाए. तो डिसएडवांटेज ऑफ पोर्टफोलियो एनालिसिस यही होता है. तो अगर एट प्रेजेंट इफ द कंपनी इज नॉट परफॉर्मिंग, आई विल व्हाट विल आई डू एज एन इन्वेस्टर, आई विल सेल माय इन्वेस्टमेंट. बट अगेन इन फ्यूचर इफ द मैनेजमेंट इज चेंज्ड, द प्रोडक्ट स्टार्ट्स डूइंग वेरी वेल, तो फिर मेरा लॉस हो जाएगा, क्योंकि मैंने तो बेच दिया अपने इन्वेस्टमेंट और मुझे नहीं पता था कि वो फ्यूचर में इतना अच्छा परफॉर्म करेगा. तो ये एक डिसएडवांटेज हो जाता है पोर्टफोलियो एनालिसिस में. सो यू हैव टू कीप दीस पॉइंट्स इन माइंड. यही है आपका पोर्टफोलियो एनालिसिस. आप अपने पोर्टफोलियो को कैसे रीड करते हो, कैसे आप देखते हो कि उसका परफॉर्मेंस अच्छा है कि बुरा है, देन वेदर यू देन आर यू यू नो फॉलोइंग द मार्केट. अगर आप मार्केट को फॉलो कर रहे हो तो ऑब्वियसली यू विल सेल द शेयर्स व्हिच इज नॉट जनरेटिंग यू गुड प्रॉफिट, एंड यू विल बाय द वंस व्हिच is performing very well and is promising you to generate, to give you returns on the investment you are making. So, ye bahut important hai kisi bhi investor ke liye. You should do your analysis from time to time in order to earn better return. That was all for today's class. I hope you understood even a bit. Agar aapko kuch bhi problem hota hai, you can, you know, go through it again and again. बेस्ट इज टू रीड. आप जितना पढ़ोगे उतने आराम से समझोगे, और अगर आप समझ गए एक बार तो ये बिल्कुल भी मुश्किल चैप्टर नहीं है. ये जो मैंने अभी आपको पढ़ाया ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, वेरी लॉजिकल. नथिंग टू मेमोराइज, इट इज ऑल बेस्ड ऑन व्हाट, लॉजिक. सो यूज दैट, ये थोड़ा सा इस्तेमाल करो, बहुत आसान लगेगा चैप्टर. सी यू इन द नेक्स्ट क्लास. थैंक यू.